हेलो पंडित जी, आपके चाहने वाले आपको बहुत देर से कॉल कर रहे हैं और आपसे बात करना चाहते हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो पंडित जी, आप कहाँ पे बिजी हैं? कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कीजिए। किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए पंडित जी और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। सो प्लीज़ पिक अप द कॉल पंडित जी। फ़ोन उठाइए और बात कीजिए।